सूप्रभाद बच्चो आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे हिंदी के क्लास में बच्चो आज हम हिंदी में आ की मात्रा और आ की मात्रा वाले सब्द दोनों का भ्यास करेंगे आकी मात्रा लगाने से वर्नों का उच्चारन और साथ में आकी मात्रा से सुरू होने वाले सब्द कुछ नए नए सब्द भी आज हम सिखेंगे बच्चो ठीक है तो रेडी हो जाओ अपनी अपनी कॉपी में जैसे मैंने चीतर बनाए आपको भी वैसे ही चीतर बनाने है ठीक है बच्चो तो देखो पहले ये क्या है पाउ पाउ में क्या लगाएंगे आकी मात्रा ये हो गया आकी मात्रा पो में आकी मात्रा लगाएं तो क्या हो जाता है पो प्लस आकी मात्रा पा क्या हो जाएगा पो आकी मात्रा पा अब गो गो में आकी मात्रा गो प्लस आकी मात्रा गो में आकी मात्रा गा गा दो दो प्लस आकी मात्रा यानि द में आ की मात्रा द, ट प्लस आ की मात्रा, अब ट में आ की मात्रा जब जोड़ेंगे तो हो जाएगा ट, तो क्या हुआ बच्चो, हमने क्या सीखा, आ की मात्रा लगाने से उच्चारन आ, मुख खुल के हो जाता है, जैसे ट, द, ग, प, ठीक है बच्चो, तेखो, आ क की मात्रा वाले सब्ट आ की मात्रा वाले सब्ट ये पहला कौन सा चितर पहचानो ये पहला चार चो चो में आ की मात्रा लगाएं र चो में आ की मात्रा चार रो चार कान को को में आ की मात्रा का हाँ नौ कान लाल यह रंग है लो लिखेंगे लो लो में आ की मात्रा लाल लाल साथ, ये क्या है साथ सो, सो में आ की मात्रा शा तो, साथ तारा तो, तो में आ की मात्रा ता रो, रो में आ की मात्रा रा तारा ठीक है बच्चों, अब देखो ये कौन सा चित्र में माला तो लिखेंगे कैसे देखो म, म में आ की मात्रा मा ल, ल में आ की मात्रा ला मा ला अब है ये बाजा कैसे लिखेंगे बा, आ की मात्रा बाजा आ की मात्रा जा बाजा छाता, ये क्या है छाता चो आकी मात्रा छा तो आकी मात्रा छा ता अब क्या है बच्चो ताला ये कौन सा चित्र है ताला तो में आ की मात्रा ता लो में आ की मात्रा ला ता ला ये है बादल ये चीतर है बादल बो में आ की मात्रा बा दो अलो बादल क्लाउड गाजर कैरोट ग में आकी मात्रा गा जर क्या हो गया गाजर गमला ग मो लो में आकी मात्रा ला गमला ये बहुत साथ नहीं सब सीख रहा नाม टमाय्टर ट म में आकी मात्रा म Trustee म अऔर आकी मात्रा मा त र ये क्या हो गया टमाय्टर जानुवर ये क्या है जानुवर ज आकी मात्रा जा न वा र जानवर तो बच्चो हमने बहुत सारे 4 अक्षर, 3 अक्षर, 2 अक्षर में आकी मात्रा वाले सब्द आज नए-ने सिखे हैं चलो इन सभी सब्दों का अभ्यास कीजिए कॉपी में कीजिए फिर मिलेंगे बाई बच्चो